आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी चिकन चाउमीन की रेसिपी यूजिंग शंगीला सॉसेस विच इज पाकिस्तान नंबर 1 लिक्विड सीजनिंग ब्रांड जो मार्केट में अब इस अमेजिंग से न्यू लुक में दस्तियाब हैं। सबसे पहले चिकन को मैरिनेट करेंगे व्हाइट पेपर, सॉल्ट, कॉर्नफ्लोर, एग एंड ऑयल से। इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे, फिर इसे डीप फ्राई करेंगे अंटिल इट टर्न्स गोल्डन लाइक दिस। अब बारी है सॉस बनाने की। फॉर दैट वी नीड चिली गार्लिक, केचप, शंगीला के ये सॉसेस लाइक सोया सॉस, चिली सॉस एंड विनेगर। इन तमाम सॉसेस के 2 टेबलस्पून को ऐड करेंगे अलॉन्ग विद ब्लैक पेपर, चिली फ्लेक्स, चिकन पाउडर, सॉल्ट एंड मिक्स इट वेल। अब एक पैन में गार्लिक को फ्राई करके हम अपने फेवरेट वेजिटेबल्स को स्टर फ्राई करेंगे। वंस इट्स डन हमने ऐड करना है इसमें फ्राइड चिकन, दैट सॉस वी प्रिपेयर्ड एंड मिक्स इट वेल अगेन। चाउमीन की रेसिपी ऑलमोस्ट सेम ही होती है, लेकिन इसको मजेदार बनाते हैं सॉसेस। और अगर आप इसमें ऐड करेंगे शंगरीला के सॉसेस तो जरूर आपकी चाउमीन रेसिपी बनेगी बहुत ही मजेदार, जस्ट लाइक दिस। डू कमेंट बिलो इफ यू लाइक द रेसिपी।